नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। क्या आपने भी देखे हैं ये अद्भुत 5 जानवर? दुनिया में कई ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में शायद ही किसी को पता हो। उनमें से कई ऐसे जानवर भी जिन्हें शायद ही आपने कभी देखा हो। अगर नहीं देखा तो देख ले। 1. टफ्टेड डियर। हिंदी में इसे आप पूछे वाला हिरन भी कह सकते हैं। ये हिरणों की एक छोटी प्रजाति है। यह समुद्र तल से 45,000 मीटर की ऊंचाई पर वनों में निवास करते हैं, जिससे इन पर अध्ययन करना मुश्किल है। 2. पिंक फैरी आर्madillo। इनके और आगे दिखाए गए जानवरों के बारे में कोई भी जानकारी मौजूद नहीं है। 3. डॉट फॉसा। 4. जेरानिक। 5. डॉट नेकेड मोल रैट। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।